मिजोरम की धुंधली पहाड़ियों में हवा विधवा की तरह विलाप कर रही थी, विवेक के कुर्ते को खींचती हुई जैसे उसे रोकना चाहती हो, जब वह उस सुनसान हवेली में लड़खड़ाता हुआ दाखिल हुआ। मोहिनी, वह चीखा। उसकी आवाज टूट रही थी, दिल धूल की तरह धड़क रहा था। ट्रैक के दौरान वो अचानक गायब हो गई थी, उसके पायल की छन-छन जंगल की रहस्यमयी खामोशी में खो गई थी। हवेली का दरवाजा चरमराया, जैसे वह सड़ती हुई जबड़ों से उसे अंदर बुला रही हो। अंदर की हवा सड़ी हुई अम्यों जैसी बदबू से भारी थी। एक टिमटिमाता दिया दीवारों पर ऐसे साए बना रहा था जैसे भूतनियां नाच रही हों। मोहिनी, तू कहाँ है? विवेक फुसफुसाया। उसके हाथ में मोहिनी का दुपट्टा था, जिसमें कभी चमेली की खुशबू होती थी, अब उसमें डर की गंध थी। कदमों की आहट गूंजी, धीमी तेशुदा, पर उसकी नहीं। उसका गला सूख गया। क्या ये मोहिनी थी या कुछ और? एक हंसी गूंजी, बचपन जैसी पर मरोड़ी हुई, ऊपर की मंजिल से आती हुई। विवेक के पांव कांपने लगे, पर प्यार उसे खींच ले गया। हर कदम पर वह हनुमान जी का नाम ले रहा था। सीढ़ियां उसके वजन से कराह उठी, और वहां वो थी, मोहिनी, लाल साड़ी में, पीठ मुड़े, कोई लोरी गुनगुना रही थी। मोहिनी, वह घुटी आवाज में बोला, दौड़ता हुआ उसकी ओर। वह मुड़ी, उसकी आंखें काजल जैसी काली थीं, न पुतलियां, न गर्मी। विवेक, वह फुफकारी, आवाज में 10 आत्माओं की परछाइयां थीं। वह जम गया। यह उसकी मोहिनी नहीं थी। वह झपटी, नाखून पंजों जैसे, लेकिन विवेक झुक गया, एक आईने से टकराकर गिर पड़ा। आईने में उसकी कोई परछाई नहीं थी, वह चुड़ैल थी। पर कैसे? मोहिनी तो आज सुबह तक जिंदा थी, हंस रही थी, उसके समोसे चुराकर भागी थी। हवेली कांप उठी, दीवारों से काले लिसलिसे धब्बे बहने लगे। विवेक भागा, दिल की चीखें उसके फेफड़ों से भी ऊंची थीं। उसे एक डायरी मिली, मोहिनी की लिखावट। मैं अब मैं नहीं हूँ, उसमें लिखा था। इस हवेली ने मुझे ले लिया। ले लिया। उसने तो कभी इस हवेली का जिक्र भी नहीं किया था। अचानक उसकी आवाज फिर गूंजी, कभी पीछे से, कभी विवेक के मन में। तू ही मुझे यहाँ लाया था, विवेक, वह फुसफुसाई। उसकी रगों में बर्फ उतर गई। उसने तो ये ट्रैक चुना ही नहीं था, मोहिनी ने कहा था यहाँ चलने को। दिया भड़का, और मोहिनी का चेहरा दिखाई दिया, वही चेहरा जिसे वह जानता था, पर अब एक छाया पर सिल दिया गया था जो तड़प रही थी। तू मुझसे प्यार करता था, वह करा उठी, इसलिए मैंने उसका चेहरा रख लिया तेरे लिए। विवेक चीख उठा जब हवेली ने उसे निगल लिया। उसका आखिरी ख्याल था, मैं तो उसका असली नाम भी नहीं जानता था।